मैम। नमस्कार नमस्कार, गुड आफ्टरनून मैम। गुड आफ्टरनून सर। गुड आफ्टरनून। गुड गुड इवनिंग मैम। ऑल द सेटिंग्स आर डन टेक्निकली एंड द मीटिंग इज लाइव नाउ। ओके सर, इज देयर स्पीकर? इज देयर? यस यस यस। ओके सो वी कैन स्टार्ट नाउ। गुड आफ्टरनून। Yeah, some problem? No, ma'am, please start, please. Good afternoon, everyone. I, Dr. Vinita Tholi, welcome you all to the webinar on Quit India Movement, organized under the aegis of the IQAC of Atmaram Snatan Dharma College, University of Delhi, in collaboration with the NSS. It gives me immense pleasure to welcome our distinguished speaker, Professor Shri Prakash Singh, who is a professor in the Department of Political Science, University of Delhi. Sir, we are really honored to have you with us and glad that you took out time for us to speak on this topic. I also welcome the principal of our college, Dr. Gyantosh Kumar Jha, under whose leadership the college has reached new heights. And our college achieved rank 13th in the college category announced by the NIRF. I invite him to welcome the guest and say a few words. Thank you, Vinita. Adarniye Professor Sri Prakash Singh ji, aaj ke hamare is webinar ke mukhya atithi aur mukhya vakta, Dr. Vinita Tholi, convener webinar committee, Dr. Sayyed Mubin Behra, डॉक्टर रंजनी सिंह कन्वीनर एनएसएस, सभी सहयोगी मित्र और मेरे प्रिय विद्यार्थियों, आत्माराम सनातन धर्म कॉलेज और कॉलेज परिवार की ओर से मैं अपने आदरणीय सम्मानित अतिथि और मुख्य वक्ता प्रोफेसर श्री प्रकाश सिंह जी का कॉलेज की ओर से हार्दिक स्वागत और हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। मेरे लिए ये बड़े गर्व की बात है और हर्ष की बात है कि भारत छोड़ो आंदोलन विषय पर, एक अहम विषय पर वो अपना आज विचार हमसे साझा करेंगे। वैसे तो हम सबने इतिहास की किताबों में भारत छोड़ो आंदोलन के बारे में जरूर इतिहास पढ़ते हुए जाना और समझा है, लेकिन आज उनके वक्तव्य से मुझे लगता है कि निश्चित रूप से एक नई रोशनी, एक नई दिशा हमको मिले। मैं आभार व्यक्त करना चाहता हूँ कॉलेज की ओर से कि उन्होंने अपने व्यस्तम समय से कुछ समय हमारे लिए भी निकाला और हमारे विद्यार्थियों को और हम सबको जो आज इस प्रोग्राम में इस जूम लिंक के थ्रू या जो फेसबुक हमारे लाइव प्रोग्राम में जुड़े हुए हैं, सबको इससे फायदा होने वाला है। प्रोफेसर श्री प्रकाश सिंह जी हमारे बड़े ही घनिष्ठ मित्र भी हैं, शुभेच्छु भी हैं, और उनका सहयोग समर्थन हमें निरंतर प्राप्त होता रहा है। पीछे भी हमेशा जब भी कॉलेज को जरूरत हुई या हमने जब भी बुलाया, हमारा आवेदन और हमारा निवेदन उन्होंने सहजता से स्वीकार किया है। वो सहज व्यक्तित्व के धनी है, इसलिए बड़ी ही सहजता और विनम्रता से अपनी बात करते हैं और हमारे आवेदन को उन्होंने स्वीकार किया। इसके लिए उनका पुनः बहुत आभार और मैं कृतज्ञता ज्ञापित करता हूँ। मैं अपनी वेबिनार कमेटी को, अपनी आईक्यूएसी टीम को और अपनी एनएसएस टीम को सबको बधाई देता हूँ कि उन्होंने इस तरह के विषय पर, खास करके अभी इस विषय पर चर्चा करके, निश्चित रूप से हम सबका और विद्यार्थियों का इसे बहुत ज्ञानवर्धन होने वाला है। तो ऐसा वेबिनार उन्होंने आयोजित किया, इसके लिए उन सबको बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत धन्यवाद। पुनः आप सबका स्वागत। थैंक यू वेरी मच। ओवर टू विनीता। थैंक यू सर। Now I invite the program coordinator, Dr. Sayyed Mubin Zehra, to carry the webinar forward. Thank you, Vinita Ma'am. Thank you, Principal Sir, for guiding us always. Am I audible? Yes, yes, you are audible. Okay, thank you, ma'am. I'm extremely honored to introduce to you to our esteemed speaker today, Professor Shri Prakash Singh Ji. Professor Prakash is a professor at the Department of Political Science, University of Delhi. He has formally held the position of Dr. Ambedkar Chair Professor. He has been the director of APPP AIPA
New Delhi. He has an immensely longer period of teaching experience of more than 28 years. He has great contributions in the field of academic administration. Sir has been the visitor nominee to Jammu Central University. He has been the ex-chairman Zakir Hussain College, DU. He has been members of various committees, UGC Regulation Committee. He has been the member of Planning Board, Ambedkar University, Lucknow. He has been a member of Academic Council, Nalanda International University, Nalanda. He has been the member of Academic Council, JNU, New Delhi, May 2018 to May 2020. Sir has a very wide area of publication. Sir has been the member of Research Advisory Committee, Ministry of Social Justice and Empowerment. He has, Sir has been the program coordinator of Advanced Management Program for Bangladesh Civil Services Officers. He has been expert commission for Scientific Technical Terminology Committee. He has been expert and examiner, Center for Federal Studies, Jamia Hamdard University. Apart from his academic administrative contribution and his academic publication contribution, the areas of interest of Sir are ancient and modern Indian political thought, and I'm sure we are going to benefit a lot from his views. He has worked immensely on philosophy of Babasaheb Bhimrao Ambedkar, issues of social justice and inclusive growth. Nationalism and secularism is a very close to his heart topic. Cultures and political thought, interpreting modern India. He has given series of lectures on issues of cultural nationalism, the Indian perspective, Dalit agenda for the 21st century, Prachin Bhartiya Darshan evam Shabd Bodh. I can go on and on. His work is immense on Tilak's concept of nationalism, social inclusion, government policies, gaps and remedies, concept of Dhamma. This is very interesting. Concept of Dhamma, that is the Dharma traditions. Sir has worked on this. Harmony of religions and welfare of humankind, integral humanism and Vedic research methodology. He has been part of various projects. One of a very important national importance project has been commission for scientific and technical terminology, higher education branch, MHRD. Sir has worked extremely deep into the concept of Raj Dharma in Adi Kavya, Ramayana and Mahabharata. Friends and colleagues and students, I think I can go on and on. This is a very short and a very brief introduction of Professor Sri Prakash and his area of interest. And I think I should not stand in between his extremely illuminating lecture that we are looking forward to. So I request Professor Sri Prakash, sir, to please come and honor us with his lecture. Sir. Thank you. पहले तो मेरी आवाज ठीक से पहुंच रही है? जी सर. Yes, sir. Yes, धन्यवाद. पहले तो मैं पूरे एआरएसडी परिवार को, एआरएसडी कहने में अच्छा नहीं लगता है, आत्माराम सनातन धर्म कहूं तो ज्यादा अच्छा लगता है, उस पूरे परिवार को बहुत विनम्रता से नमन करता हूं, प्रणाम करता हूं। और जब मैं प्रणाम कर रहा हूं तो उसके पीछे कारण है कि मैं अपने एमए के प्रारंभिक वर्ष में आत्माराम सनातन धर्म कॉलेज का विद्यार्थी रहा हूं। तो आपके माध्यम से जो एलुमनाइज भी सुन रहे हो उन सबको भी मेरा बहुत बहुत नमस्कार। दूसरा, बहुत सारे कुलीग्स उस कॉलेज के व्यक्तिगत रूप में परिचित हैं, तो सबका नाम तो मैं नहीं ले पाऊंगा, लेकिन कुछ लोगों का अवश्य लूंगा। आपके माध्यम से सभी मित्रों को मेरा नमस्कार, विशेषतया आपके प्राचार्य ज्ञानतोष जी को बहुत बहुत नमस्कार। ज्ञानतोष जी मित्र हैं, छोटे भाई हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, आपको बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामना। आज के कार्यक्रम की
IQAC टीम की अध्यक्षा डॉक्टर विनीता तुली जी, डॉक्टर अंजनी जी, डॉक्टर सैयद मुबीन जी, राजीव सिंह, मुझे उम्मीद है कि शंभू जी, अमित भी पार्टिसिपेंट्स में अवश्य होंगे। आपके साथ तमाम, मैंने कहा ना, तमाम मित्र उस कॉलेज में हैं जिनको मैं व्यक्तिगत रूप में जानता हूं, तो सभी का नाम मैं नहीं ले सकूंगा, लेकिन आपके माध्यम से सभी को नमस्कार करता हूं। विषय पर आता हूं, भारत छोड़ो आंदोलन। ये ऐसा विषय है कि जिसके बारे में जितना एक्सप्लोर करिए, जितना जानने की कोशिश करिए, उतनी नई नई बातें निकल करके आती है। इसलिए निकल करके आती हैं कि ये ऐसा आंदोलन था जिसमें नेतृत्व था भी और नहीं भी था। इस नाते भारत के कोने कोने से अगर आप एक्सप्लोर करना शुरू करें, खोजना शुरू करें, तो आपको इतनी नई जानकारियां मिलेंगी कि जिनका हमारी इतिहास के किताबों में जिक्र भी नहीं है। लेकिन जैसा कि हम सबकी जानकारी में है, जो हम सबने पढ़ा विद्यालयी जीवन में, गांधी जी के नेतृत्व में भारत छोड़ो आंदोलन 1942 9 अगस्त को शुरू हुआ और रात्रि में 8 तारीख की रात्रि में 12 बजे ब्रिटिश सरकार ने एक रणनीति के तहत जितने भी हमारे प्रमुख नेता थे उन सभी को उन्होंने रात में ही अरेस्ट कर लिया और उसको उन्होंने नाम दिया था जीरो एक्शन, यानी ठीक 12 बजे जहां जहां पर भी हमारे स्वतंत्रता सेनानी या स्वतंत्रता का नेतृत्व करने वाले लोग रुके हुए थे, सबको एक साथ छापा मार करके पकड़ लिया गया। उसमें गांधी जी भी थे, मौलाना अबुल कलाम आजाद भी थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी थे, नेहरू जी भी थे, बहुत सारे लोगों को अरेस्ट किया गया और बहुत लंबे समय तक जेल में रखा गया। गांधी जी को 1944 में छोड़ा गया। सवाल ये उठता है कि गांधी जी, नेहरू जी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मौलाना अबुल कलाम आजाद, ये सब लोग जेल में थे तो इस आंदोलन को लीड किसने किया? क्या यह आंदोलन गांधी जी के अहिंसात्मक वृत्ति के आधार पर ही चला या इसमें कुछ हिंसा भी हुई, या कुछ नए चेहरे इस आंदोलन ने भारतीय राजनीति को दिए जिनके बारे में हमारी जानकारी बहुत कम रहती है? फिर भी मैं प्रारंभिक रूप में गांधी जी की ही कुछ चर्चा करता हुआ, जो अन्य बड़े किरदार उभर करके आए उनकी चर्चा करूंगा। मित्रों, द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हुई, अंग्रेज सरकार ने भारत से बगैर पूछे, जब मैं कह रहा हूं बगैर पूछे तो तत्कालीन समय में कांग्रेस की सरकारें तमाम प्रोविंसेस में थीं, उनको कहीं विश्वास में नहीं लिया गया और भारत को द्वितीय विश्व युद्ध का पार्टी डिक्लेयर कर दिया गया। परिणाम यह हुआ कि जो कांग्रेस नीत सरकारें थीं, उन्होंने विरोध स्वरूप 1939 में अपने पद से त्याग पत्र दे दिया। एक ये बड़ा संकट था ब्रिटिश सरकार के सामने, निसंदेह
हमारे यहाँ ही राजनीति के चलते कुछ दल उनके साथ खड़े थे, जैसे मुस्लिम लीग ने इसको मुक्ति दिवस के रूप में मनाना शुरू किया, द्वितीय विश्व युद्ध में उनके साथ बहुत नजदीकी से सहयोग किया, हमारे यहाँ जो वामपंथी दल थे उनका भी सहयोग उस रूप में नजर आता है, और कुछ इतिहासकारों ने हिंदू महासभा को भी उसके साथ जोड़ा है कि इन्होंने भी, क्योंकि हमारे यहाँ इतिहासकारों ने ये काम बड़ा अच्छा किया है कि जिसकी जिससे असहमति हो उसको बदनाम अवश्य करो, चाहे प्रमाण कुछ भी कहते हो, ब्रिटिश गैजेट्स कुछ भी कहते हो, बहुत बड़ा आधार है रिसर्च करने का कि जब हम ब्रिटिश गजेटियर्स को पढ़ें, आप तमाम लेखों का आकलन करेंगे तो आपको ब्रिटिश गजेटियर का रेफरेंस नहीं मिलेगा, लेकिन दोषारोपण की प्रवृत्ति हमारे यहाँ अकादमिक जगत में हावी रही है, इस नाते जो इतिहास हम लोगों को पढ़ने को मिलता है वो अभी कहीं पर दूषित मिलता है, बहुत जगहों पर दूषित मिलता है। उसमें परिवर्तन की बात करिए तो राजनीति नजर आने लगती है, लेकिन जैसे मैंने कहा रिसर्च या रिसर्चर की एक जिम्मेदारी होती है कि प्रामाणिकता से चीजों को सामने रखा जाए, और अंग्रेज सरकार की एक बड़ी खूबसूरत बात थी वो जो भी कार्य करते थे, छोटा करते थे, बड़ा करते थे, हिंसा करते थे, जेल में डालते थे, नीति बनाते थे, निरस्त करते थे, हर चीज का फाइलिंग प्रोसेस बहुत पक्का रखते थे। तो इस नाते रिसर्च जब की जाए तो उस तरफ भी ध्यान देना चाहिए, लेकिन जैसे मैंने कहा कि हमारे इतिहासकारों ने जिससे भी असहमति रही है उसको एक दायरे में खड़ा करने की कोशिश की है, उससे समाज का बड़ा नुकसान हुआ है, विद्यार्थी जगत का बड़ा नुकसान हुआ है, अकादमिक जगत का बड़ा नुकसान हुआ है। मैं पुनः लौटता हूं गांधी जी पर। गांधी जी के आंदोलनों को अगर हम इवेलुएट करें तो गांधी जी ने तीन बड़े आंदोलन किए हैं। एक असहयोग आंदोलन है, सविनय अवज्ञा आंदोलन है, और तीसरा भारत छोड़ो आंदोलन है। इससे पहले जो प्रारंभिक तौर पर गांधी जी ने तीन छोटे छोटे आंदोलन किए जिनमें गांधी को सफलता बहुत मिलती है। एक चंपारण का आंदोलन है, चंपारण का सत्याग्रह जिसको कहा जाता है। दूसरा, जबकि मैं उसको जब अध्ययन करता हूं तो मुझे लगता है कि गांधी जी ने जिस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल किया वो बहुत प्रभावशाली स्ट्रेटजी थी चंपारण में, इस नाते चंपारण में सफलता मिली। इसी तरीके से खेड़ा का सत्याग्रह, अहमदाबाद का सत्याग्रह, जो 17 और 18 में ही गांधी जी के द्वारा कर दिया जाता है, और फिर उसके बाद गांधी जी एक फेनोमेना के तौर पर पूरे देश में स्थापित हो जाते हैं। स्थापित तो पहले भी हो चुके थे, लेकिन भारतीय राजनीति में आने के बाद, स्वतंत्रता संग्राम में सीधे सीधे भागीदारी लेने के बाद वो पूरी तरह से स्थापित हो जाते हैं, और भारत का मानस बड़ी उम्मीद से गांधी जी की तरफ देखता है। रॉलेट एक्ट आया, उसके बाद की जो स्थितियां बनी उसमें असहयोग आंदोलन गांधी जी के द्वारा शुरू किया गया। हम सभी की जानकारी में है कि चौरा चौरी का इंसिडेंट हुआ, गांधी जी ने वो असहयोग आंदोलन वापस ले लिया। यहां में एक चीज जिसकी तरफ सामान्यतया लोग ध्यान नहीं देते हैं, उस बात की तरफ मैं आपको ले चलना चाहता हूं। हमारे इतिहासकारों ने सामान्यतया क्रांतिकारियों को और गांधी जी को दो पाले में खड़ा किया, एक दूसरे के विरोधी के रूप में चित्रित किया है, लेकिन मैं आपको मन्मथनाथ गुप्त, जो स्वयं क्रांतिकारी थे, भगत सिंह जी के साथी थे, चंद्रशेखर आजाद के साथी थे, सचिंद्रनाथ सन्याल के साथी थे, रामप्रसाद बिस्मिल के साथी थे, उनकी किताबें हैं। मैं पुनः
ज्ञानतोष जी सुन रहे हैं तो मेरा एक आग्रह रहेगा ज्ञानतोष जी, राम प्रसाद बिस्मिल की 11 किताबें हैं, मन्मथनाथ गुप्त की भारतीय क्रांतिकारी इतिहास पर किताबें हैं, और ये वो लोग हैं जिन्होंने अपना सर्वस्व न्योछावर किया देश पर। अगर आपके यहाँ लाइब्रेरी में है ये किताबें तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो इनका संग्रह अवश्य मंगा लिया जाए, विद्यार्थियों को पढ़ने का अवसर मिलेगा निश्चित रूप से। सचिंद्रनाथ सान्याल स्वयं लिखते हैं, राम प्रसाद बिस्मिल उसकी तस्दीक करते हैं कि जिस दिन गांधी जी ने असहयोग आंदोलन का कॉल दिया उसी दिन से क्रांतिकारियों ने अपनी क्रांतिकारी गतिविधियां बंद कर दी। उन्होंने पर्दे के पीछे जो अन्य कार्य होते थे, प्रबोधन का कार्य, अपने फैलाव का कार्य, शस्त्र खरीदने का कार्य, वो कार्य बंद नहीं किया। लेकिन सचिंद्रनाथ सान्याल के नेतृत्व में जो क्रांतिकारी आंदोलन चल रहा था उस क्रांतिकारी आंदोलन को उन्होंने तब तक समाप्त रखा जब तक असहयोग आंदोलन चल रहा था। चंद्रशेखर आजाद जिनको क्रांतिकारियों का सिरमौर माना जाता है, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिवोल्यूशनरी आर्मी का जो गठन हुआ उसके अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद थे। चंद्रशेखर आजाद असहयोग आंदोलन में गांधी जी की नीतियों से सहमत होते हुए पूरी तरह से असहयोग आंदोलन का साथ दे रहे थे, लेकिन जब उसको वापस लिया गया तो तमाम लोगों ने गांधी जी से असहमति जाहिर की। चंद्रशेखर आजाद ने भी असहमति जाहिर की। क्रांतिकारियों ने जो कुछ वक्त के लिए शांत हो गए थे उन सब ने असहमति जाहिर की, लेकिन उनका उनकी असहमति का स्वरूप दूसरा था। इस नाते नेहरू जी, पंडित नेहरू, जवाहरलाल नेहरू ने भी असहमति जाहिर की, मोतीलाल नेहरू ने असहमति जाहिर की, सी आर दास ने असहमति जाहिर की, सरदार विट्ठल भाई पटेल यानी वल्लभ भाई पटेल के बड़े भाई, उन्होंने असहमति जाहिर की, और उसका परिणाम आगे चल करके 1923 में स्वराज पार्टी का गठन और समितियों में अंदर जाने की प्रक्रिया के रूप में होता है। अब सवाल उठता है कि नेहरू जी स्वयं लिख रहे हैं कि वी लॉस्ट एन अपॉर्चुनिटी टू गेट द फ्रीडम अर्ली, यानी कुछ जल्दी हमको स्वतंत्रता मिल सकती थी वो अवसर हमने गंवा दिया। इतिहास में असहयोग आंदोलन सफलता असफलता एक प्रश्न है, उसका हमको विवेचन करना चाहिए। इसी तरीके से सविनय अवज्ञा आंदोलन, गांधी इरविन पैक्ट, ये तमाम ऐसी घटनाएं हैं जिनका आकलन करें तो हमको समझ में आएगा कि वो सफल भी था कि असफल था। और एक बड़ा आंदोलन 1942 में गांधी जी के द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन के रूप में सामने रखा गया, ये गांधी का आंदोलन नहीं था, ये कांग्रेस का आंदोलन था, लेकिन सबसे बड़े नेता गांधी जी ही थे, इस नाते पूरा श्रेय गांधी जी को दे दिया जाता है। गांधी जी तो 8 तारीख की रात में 12 बजे कैद कर लिए गए और जब द्वितीय विश्व युद्ध समाप्ति की तरफ था तब गांधी जी को छोड़ा गया। 9 तारीख की सुबह जो मुंबई का अगस्त मैदान है जिसको आजकल अगस्त मैदान कहा जाता है उसको उस वक्त ग्लोटिन मैदान कहा जाता था, और उस मैदान में इसका इस मैदान में ट्राइकलर यानी तिरंगा फहराने का कार्य अरुणा आसफ अली ने किया था। अरुणा आसफ अली के परिवार को बहुत तंग किया गया दिल्ली सरकार के द्वारा, जो दिल्ली में सरकार थी, उनसे कहा गया कि आप सरेंडर कर दीजिए नहीं तो आपकी संपत्ति को कुर्क कर लिया जाएगा। लेकिन अरुणा आसफ अली ने हिम्मत नहीं हारी, नेतृत्व करना जारी रखा, उनकी संपत्तियों का अधिग्रहण कर लिया गया, जब्त कर ली गई, स्वतंत्रता के बाद वो संपत्ति उनको वापस लौटाई गई। दरियागंज में ही 2 बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज हैं जो ब्रिटिश सरकार ने ले ली थी।
तो तमाम लोगों का योगदान इस आंदोलन में हमको दिखता है, लेकिन जैसा मैंने कहा कि तात्कालिक समय में गांधी जी जैसा बड़ा नेतृत्व हमारे पास था, इस नाते पूरे नेतृत्व का श्रेय गांधी जी को दिया जाता है। निसंदेह जुलाई माह में जब कांग्रेस का अधिवेशन कलकत्ता में हुआ, तो उस अधिवेशन में आम सहमति बनाई गई इस आंदोलन के लिए, और 1 अगस्त को पूरे देश में और विशेष करके प्रयागराज में तिलक के ऊपर एक बड़ा कार्यक्रम किया गया, तिलक की स्मृति में एक बड़ा कार्यक्रम किया गया। उद्देश्य यही था कि भारत छोड़ो आंदोलन से लोगों को जोड़ा जा सके, उसके बारे में प्रचार प्रसार किया जा सके। मुंबई अधिवेशन में सभी लोग एकत्र हुए, और जब मैं कल कुछ पन्ने पलट रहा था तो मुझे एक चीज मेरे दिमाग में कौंधी कि क्या कारण था ये रणनीतिक रूप में इतनी बड़ी चूक तत्कालीन नेतृत्व ने कैसे कर दी कि कांग्रेस के तमाम बड़े नेता मुंबई में ही क्यों इकट्ठे हो गए। वहां पर ये जानते हुए कि हम अधिवेशन में जैसे ही ये रेजोल्यूशन करेंगे ब्रिटिश सरकार हम लोगों को कैद कर लेगी, क्योंकि ब्रिटिश सरकार का लगातार प्रयास चल रहा था भारत को अपने पाले में डालने का। द्वितीय विश्व युद्ध में जो एलाइट फोर्सेस थी वो हार रही थी, जर्मनी बढ़त बनाए हुए था, जापान बढ़त बनाए हुए था, इटली बढ़त बनाए हुए था, अमेरिका और अन्य एलाइट फोर्सेस ब्रिटेन पर लगातार दबाव बनाए हुए थी कि आप भारत को, भारत के सैनिकों का पूर्ण उपयोग करिए, इनको शामिल करिए। और इसी नाते मार्च 1942 में क्रिप्स को भेजा गया, जिसे हम क्रिप्स मिशन के नाम से जानते हैं। क्रिप्स भारत आए, उन्होंने भारत के राजनीतिक दलों के जो स्वतंत्रता संग्राम में शामिल थे उन सबसे बातचीत की, लेकिन वो कांग्रेस को कन्विंस नहीं कर पाए, कांग्रेस को मना नहीं पाए। कांग्रेस की मांग 1929-30 से लगातार पूर्ण स्वतंत्रता की थी, कांग्रेस उससे नीचे कुछ भी लेने को तैयार नहीं थी, ब्रिटिश सरकार हमको पूर्ण स्वतंत्रता देने को तैयार नहीं थी, इस नाते वो बात आगे नहीं बढ़ी। और जो रेजोल्यूशन पास किया गया 8 अगस्त को, उस रेजोल्यूशन में बहुत स्पष्ट तौर पर लिखा गया कि आजादी के बाद हम फासीवादी और साम्राज्यवादी ताकतों के विरुद्ध लड़ने वाले देशों के साथ युद्ध में शामिल होंगे। मित्रों, यानी भारत का जो तात्कालिक नेतृत्व था, गांधी जी, नेहरू जी या कांग्रेस के जो तमाम बड़े लोग थे, उन सब की सहमति थी कि हमें ब्रिटिश सरकार का, यानी एलाइट फोर्सेस का, ब्रिटिश सरकार नहीं, एलाइट फोर्सेस का हमको फासीवादी ताकतों के विरुद्ध, जर्मनी के विरुद्ध, जापान के विरुद्ध, इटली के विरुद्ध युद्ध में शामिल होना चाहिए, लेकिन शर्त वही थी कि हमको पूर्ण आजादी मिले, हमको भारत की सुरक्षा, भारत का भविष्य निर्धारित करने का अधिकार मिले, जिसके लिए ब्रिटिश सरकार तैयार नहीं थी। इस नाते भी भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई। जैसे मैंने पहले आपसे कहा कि मुझे ये बात कौंधी कि कांग्रेस का सारा बड़ा नेतृत्व एक जगह क्यों एकत्र था, जबकि उन्हें मालूम था कि जैसे ही वो क्विट इंडिया मूवमेंट की बात करेंगे उनको कैद कर लिया जाएगा। एक और पन्ना मैं आपके साथ खोलना चाहता हूं, जिस पर बहुत कम चर्चा होती है, आज अवसर मिला है तो वो पन्ना मैं आपके संग खोल रहा हूं। गांधी जी ने कहा भारत छोड़ो आंदोलन, लेकिन इस आंदोलन को
धीरे धीरे हिंसात्मक गतिविधियां भी शामिल हो गई। जिस इतिहास के पन्ने को बहुत कम महत्व दिया गया है वो पन्ना है लाल बहादुर शास्त्री का। लाल बहादुर शास्त्री को 19 अगस्त 1942 को आनंद भवन प्रयागराज से गिरफ्तार किया गया और तीसरी बार में उनको गिरफ्तार किया जा सका। नेहरू जी ऑलरेडी अरेस्टेड थे, आनंद भवन में पंडित विजय लक्ष्मी के साथ शास्त्री जी भूमिगत होकर के इस आंदोलन को चलाने का प्रयास कर रहे थे। पहले दिन छापा पड़ा तो शास्त्री जी एक मजदूर के वेश में इस तरह से नजर आए कि ब्रिटिश सरकार ने उनको नोटिस ही नहीं किया। माली बन करके वो खेतों में यानी क्यारियों में काम करते रहे, ब्रिटिश सरकार आई, उसने पूछताछ की, चली गई। दूसरी बार उनको फिर किसी ने मुखबिरी की होगी, फिर आए। पंडित विजय लक्ष्मी को ब्रिटिश सरकार ने अरेस्ट किया और पंडित विजय लक्ष्मी ने सहसा महसूस किया कि उनके साथ उस कमरे में एक महिला है जो घूंघट मुंह में दबाए हुए, घूंघट काढ़े हुए, हाथ में झाड़ू लेकर के काम कर रही है। ब्रिटिश सरकार ने पूछा कौन है, तो कहा नौकरानी है। वो नौकरानी कोई और नहीं था, लाल बहादुर शास्त्री थे। तीसरी बार में वो पकड़े जा सके। मैं इसलिए ये बात आपके समक्ष रख रहा हूं कि तत्कालीन परिस्थितियों में जो नारा जिसने तमाम जगहों पर लोगों में उग्रता भर दी, जिसने ताकत भर दी, लाल बहादुर शास्त्री का एक ही नारा हमको याद है 1965 के युद्ध के समय उन्होंने दिया था, जय जवान जय किसान। उसी नारे को आगे चलकर के अटल बिहारी वाजपेयी ने जय जवान जय किसान जय विज्ञान के रूप में आगे बढ़ाया। मित्रों, लाल बहादुर शास्त्री ने डू और डाई को अमेंड किया था। जब तमाम लोग पकड़ लिए गए, जब हिंसा शुरू हो गई, अब सोचिए पटना में, पटना के सचिवालय पर ये प्रश्न, ये उद्धरण मैं इसलिए लेकर के आ रहा हूं कि इतिहास की किताबों में इनका बड़ा आंशिक जिक्र मिलता है। ऐसे लगता है जैसे सब कुछ मुंबई में ही हुआ था, अगस्त क्रांति मैदान में ही हुआ था, ग्वालटिन मैदान में ही हुआ था, अधिवेशन वहां हुआ था, उसके अलावा पूरे देश में कुछ हुआ ही नहीं। आपको जान करके सुखद अनुभूति होगी कि इसी दौरान पश्चिम बंगाल में, यानी आज के पश्चिम बंगाल में, तब के बंगाल में, संयुक्त प्रांत उत्तर प्रदेश बलिया में, उड़ीसा में बालासोर में, वर्धा में, पूना में, कई जगहों पर स्वतंत्रता सेनानियों ने अपनी स्वायत्त सरकार डिक्लेयर कर दी थी और उसके लिए सैकड़ों की संख्या में लोग मारे गए। जो भारत सरकार का आंकड़ा है वो 60,000 से ऊपर का आंकड़ा है कि लोग अरेस्ट किए गए, लगभग 18,000 लोग नजरबंद किए गए, लगभग 1,000 लोग इसका विरोध करते हुए ब्रिटिश दमन का शिकार हुए, उनकी गोलियों का शिकार हुए। मित्रों, पटना में सचिवालय के ऊपर ट्राइकलर फहराने यानी तिरंगा फहराने में 7 नौजवान विद्यार्थी शहीद हुए।
भारत छोड़ो आंदोलन सिर्फ इतना ही नहीं है, गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन 9 अगस्त को शुरू हो इसमें भी रणनीति का इस्तेमाल किया है। आपको जानकर के अच्छा लगेगा, इसी 9 अगस्त 1925 को काकोरी की घटना हुई थी, काकोरी कांड हुआ था, सचिंद्रनाथ सान्याल के नेतृत्व में 10 क्रांतिकारियों ने काकोरी में ट्रेन को लूटा था। उद्देश्य इतना ही था कि उस पैसे से ब्रिटिश सरकार के खिलाफ हथियार खरीदे जाएं। समर्पण कितना था, एक उदाहरण आपके समक्ष रख रहा हूं, फिर क्रांति पटना पर लौटूंगा या उसके इर्द गिर्द जो घटनाएं हो रही थी उस पर लौटूंगा। गणेश शंकर विद्यार्थी बड़े क्रांतिकारी थे, उनको किसी ने बताया कि चंद्रशेखर आजाद के माँ पिता को बहुत आर्थिक संकटों का सामना करना पड़ रहा है, कई बार तो रोटी भी उपलब्ध नहीं हो पा रही है, तो उन्होंने चंद्रशेखर आजाद को बुलाया, ये काकोरी घटना के बाद की बात है, उन्होंने चंद्रशेखर आजाद को बुलाया, 200 रुपए निकाल करके दिए, उन्होंने कहा कि अपने माँ पिता को भिजवा दो, उन लोगों की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है मुझे पता लगा है। चंद्रशेखर आजाद ने वो पैसे लिए, जेब में रखे और निकल करके उन्होंने जो क्रांतिकारी उनके साथ कई कई दिन से भूखों रह रहे थे उनको वो पैसा दे करके भोजन का इंतजाम कराया। कुछ दिन बाद गणेश शंकर विद्यार्थी को पता लगा तो उन्होंने चंद्रशेखर आजाद से नाराज होते हुए पूछा, तुमने पैसे क्यों नहीं भेजे, वो तो पैसे मैंने तुम्हारे माँ बाप के लिए दिए थे। तो चंद्रशेखर आजाद बड़ी खूबसूरत बात कहते हैं, एक बेटे के लिए वो बात बहुत अच्छी नहीं है लेकिन एक क्रांतिकारी के लिए बड़ी अच्छी बात है। वो कहते हैं मेरे माँ बाप तो वृद्ध हो गए हैं, मर भी जाएंगे तो कोई बहुत फर्क नहीं पड़ता इस देश की राजनीति पर, ब्रिटिश सरकार की नीतियों पर, लेकिन अगर मेरा कोई क्रांतिकारी भूख से मर जाए वो मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता, मेरी लड़ाई किसी भी रूप में ब्रिटिश सरकार के खिलाफ कमजोर पड़ जाए मैं उसको बिल्कुल भी नहीं चाहता हूं, इस नाते वो पैसे मैंने क्रांतिकारियों पर खर्च दिए। काकोरी की घटना में 4,600 कुछ रुपए का संग्रह हुआ था, आज ये पैसे बहुत कम लग सकते हैं लेकिन उस जमाने में ये पैसे बहुत मायने रखते थे, बहुत सारा हथियार खरीदने में ये काम आए थे। उसमें से 4 लोगों को फांसी दे दी गई थी, और जब मैं ये बात कह रहा हूं तो मुझे रामप्रसाद बिस्मिल की, उनके बहुत सारे सरफरोशी की तमन्ना हम सब सुनते रहे हैं, लेकिन जो वो गुनगुन अशफाकुल्ला खां एक दिन पहले दाढ़ी बना रहे थे, कुछ गुनगुना रहे थे, एक साथी ने पूछा बड़े खुश हो, बोले मियां कल मेरी शादी होने वाली है, कल फांसी लगनी है, और उस क्रांतिकारी का जज्बा यह है कि कल मुझे मेरी शादी होने वाली है, यानी जश्न मनाओ। और जब मैं ये बात कह रहा हूं तो बहुत सोच समझ करके कह रहा हूं, गांधी हम सबके पूज्य हैं, प्रिय हैं, निसंदेह गांधी ने हमारी देश की आजादी में बहुत बड़ी भूमिका निभाई, लेकिन क्लेमेंस एटली क्या कहता है, जब क्लेमेंस एटली से पूछा गया कि क्विट इंडिया मूवमेंट का क्या इंपैक्ट रहा भारत की आजादी देने में, तो कहता मिनिमल, यानी नाम मात्र का। पीएम चक्रवर्ती जो कि बंगाल के गवर्नर भी बने, जो चीफ जस्टिस ऑफ बंगाल थे, उनको एक बार आतिथ्य करने का मौका मिला, 2 दिन उनके गवर्नर हाउस में क्लेमेंस एटली रुका था। एटली से उन्होंने पूछा कि क्या कारण थे कि आप लोग इतने सालों से तो शासन करते रहे, चर्चिल जो है हमको आजादी नहीं देना चाहता था, चर्चिल ने तो कहा था एम्पायर्स आर मेंट टू बी रूल्ड नॉट टू बी लिबरेटेड, यानी जो एम्पायर है वो शासन करने के लिए होता, आजादी देने के लिए नहीं होता है। तो उन्होंने पूछा कि क्या कारण था आपने हमको बड़ी जल्दी आजादी दे दी, चर्चिल साहब तो ये कहते थे। तो उन्होंने 3 कारण गिनाए हैं, और उन 3 कारणों में गांधी जी का जिक्र नहीं है क्लेमेंस एटली की बातचीत में। और ये मैं
आरसी मजूमदार की किताब है, उस किताब वो है थ्री फेजेस ऑफ इंडिया स्ट्रगल फॉर फ्रीडम, उस किताब से देखा जा सकता है ये। इसके अलावा सुभाष चंद्र बोस के ऊपर एक आर्टिकल छपा था, वो है सुभाष चंद्र बोस द इंडियन नेशनल आर्मी द वॉर ऑफ इंडियन लिबरेशन, ये हिस्टोरिकल रिव्यू में छपा था 2001 में, आर्काइवल स्टडीज है इस नाते मैं आपके समक्ष रख रहा हूं। तो पीएम चक्रवर्ती साहब को उन्होंने बताया, जो उन्होंने लिखा बाद में, कि भारतीय सेना में विशेषकर नौसेना में अंग्रेजों के प्रति वफादारी कम हो गई थी, यह एक बहुत बड़ा कारण है। दूसरा कारण उन्होंने गिनाया सुभाष चंद्र बोस की जो सैन्य गतिविधियां हैं वो बहुत बढ़ गई हैं, उससे शासन करना बहुत आसान नहीं रह गया है। और मित्रों, बाबा साहब बी आर अंबेडकर का एक लेक्चर है बीबीसी पर, एक इंटरव्यू है बीबीसी पर, कि भारत को आजाद कराने में किन किन लोगों का महत्वपूर्ण योगदान है, उसमें बाबा साहब स्वयं सुभाष चंद्र बोस को बहुत ऊंचा दर्जा देते हैं। लेकिन जब हम अपना इतिहास पढ़ते हैं आधुनिक भारत का, तो हम सबको पता है कि भगत सिंह कहाँ मिलते हैं, चंद्रशेखर आजाद कहाँ मिलते हैं, बिस्मिल कहाँ मिलते हैं। तो इस नाते उस पन्ने को भी पढ़ने की जरूरत है। निसंदेह भारत छोड़ो आंदोलन एक नई इबारत लिखता है, अंग्रेजों पर दबाव बनाता है, लेकिन कांग्रेस में ही गतिरोध थे, और सबसे बड़ा गतिरोध तो सिराज गोपालाचारी का था, और सिराज गोपालाचारी कोई सामान्य व्यक्ति नहीं थे। सिराज गोपालाचारी के बारे में 1929 में गांधी जी ने लिखा था, राजा जी विल बी माई कॉन्शियस कीपर, यानी अगर मुझे कुछ हो जाता है तो मेरी जगह मेरा स्थान लेने का दम अगर किसी व्यक्ति में है तो सिराज गोपालाचारी में है। आगे चल करके सिराज गोपालाचारी और गांधी जी संबंधी भी बनते हैं, राजगोपालाचारी की बेटी का विवाह गांधी जी के पुत्र देवदास से होता है, और प्रारंभिक वर्षों में 1917 से लेकर के सॉरी 1918 से लेकर के 1922 तक जो प्रमुख व्यक्तित्व दक्षिण भारत में गांधी जी के साथ लगातार कंधे से कंधा मिलाकर के चल रहा वो सिराज गोपालाचारी है। बहुत सफल वकील थे मद्रास प्रेसिडेंसी के, लेकिन गांधी जी के एक आह्वान पर उन्होंने अपनी सारी प्रैक्टिस छोड़ दी। तत्कालीन परिस्थितियों में अपनी प्रैक्टिस के दम पर इतनी समृद्धि हासिल कर ली थी, लोग उनको राजा जी कहा करते थे। वह सिराज गोपालाचारी 1942 के क्विट इंडिया मूवमेंट में गांधी जी से अलग मत रखते हैं, और उस अलग मत में वो अपनी जो मद्रास की प्रांतीय सभा है कांग्रेस की, उसके द्वारा भी रेजोल्यूशन पास करा लेते हैं। कलकत्ता में यानी बंगाल की जो प्रांतीय समिति है वो भी एक रेजोल्यूशन पास करती है, और रेजोल्यूशन पास करते हुए कहती है कि ये जो क्विट इंडिया मूवमेंट हो रहा है ये इस वक्त उचित नहीं है। और उनका जो आर्गुमेंट था वो आर्गुमेंट अंग्रेजों के विरोध में तो था, सोच विरोध में तो थी, लेकिन उनको डर था कि अगर एलाइड फोर्सेस हार गई, एक्सिस पावर्स जीत गई, भारत पर एक नया साम्राज्यवादी शासन आ सकता है। और वो कहा करते थे, सांपनाथ जाएगा नागनाथ आ जाएगा। Perhaps this was the reason he was opposed to. And in 1942 itself, Gandhi wrote another piece in Young India. And he wrote that not Raja Ji, Nehru will be my conscience keeper. और जो गांधी ने लिखा वही देश का भविष्य बन गया। और गांधी का एक सूक्त वाक्य मैं आपके समक्ष रख रहा हूं। गांधी इस भारतीय समाज को, इस मानस को जितना अच्छे से समझते हैं, जितना अच्छे से जानते हैं, मुझे लगता है तत्कालीन परिस्थितियों में गांधी से बेहतर इस भारतीय समाज की समझ बहुत कम लोगों में रही होगी। 1947 अगस्त हरिजन में गांधी जी लिखते हैं,
So long as my faith burns bright, so long as my faith burns bright, as I hope it will. Even if I stand alone, I shall be alive in the grave, and what is more important, will speak from it. हिंदी तर्जुमा इसका ज्यादा आकर्षक है, वो मैं पढ़ देता हूं. मैं अपनी समाधि में न केवल जीवित रहूंगा, अपितु समाधि के भीतर से भी अपनी बात कहता रहूंगा. लुक एट द गांधी, गांधी's कॉन्फिडेंस इन हिमसेल्फ. लुक एट द imagination, look at the thought process of Gandhi, how he is articulating about the self. वो कह रहा है कि मैं अपनी समाधि से भी बात करूंगा. और आज भी गांधी अपनी समाधि से बात करते हैं. अन्ना ने आंदोलन किया तो गांधी की समाधि, संसद में सत्ताधारी दल से विरोध तो गांधी की मूर्ति के नीचे प्ले कार्ड. अगर अपने आप को राजनीति में स्थापित करना है तो गांधी, विरोध करना है तो गांधी, लेजिटिमेसी लेनी है तो गांधी. आज ही या कल स्वच्छता भवन का उद्घाटन हुआ है, गांधी जी उसके भी ब्रांड एम्बेसडर है. मोदी जी ने पूरे देश में स्वच्छता का अभियान चलाया, उसके लिए गांधी से बड़ा व्यक्ति हमें नहीं मिला. उसका कारण है कि साबरमती आश्रम में जाएं तो आपको पता लगेगा कि तमाम दैनिक कार्यों को गांधी जी स्वयं पूरा करते थे. सफाई स्वयं करते थे. और जो लोग ग्राम्य जीवन से जुड़े हुए लोग मुझे सुन रहे होंगे, शहरों में तो हमारी निर्भरता सफाई कर्मियों पर होती है, लेकिन ग्राम्य जीवन में आज भी परिवार में दरवाजे पर आस पड़ोस में सफाई करने का दायित्व तो व्यक्तिगत ही होता है. हमारे समाज की जो प्रकृति है उस प्रकृति को हमने शहरीकरण में भुला दिया. इस नाते शायद प्रधानमंत्री मोदी को लाल किले की प्राचीर से स्वच्छता के लिए हम सबको प्रेरित करना पड़ा. ये कोई सामान्य बातें नहीं है. गांधी आज भी बोल रहा है और वो खुद कहता है 1947 में, मैं बोलता रहूंगा और लोग सुनेंगे. ये है गांधी. एनीवे, मैं तीसरे पक्ष पर आता हूं जो उन्होंने उस वक्त कहा था. आर्थिक रूप में भारत को शासित करना मुश्किल हो गया था, इस नाते भी अब भारत को आजाद कर देने में ही भलाई थी. मित्रों, मुझे बड़ा प्रिय है वो बिस्मिल का शब्द, इस नाते पढ़ना जरूर चाहता हूं. अब ये उनकी बहुत बड़ी नज्म है, वो लगभग अगर मुझे ठीक से याद है तो उसमें 18 स्टेंजाज हैं, यानी 36 लाइनों की नज्म है वो. उसी में से वो एक गुनगुनाते हैं जब वो फांसी पर चढ़ने जा रहे हैं. अब न अहले बलबले हैं, अब न अहले बलबले हैं, न अरमानों की भीड़, एक मिट जाने की हसरत, एक मिट जाने की हसरत, अब दिले बिस्मिल में है, सरफरोशी की तमन्ना बाजुए कातिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है. तो आप सोचिए कि जो प्रक्रिया राष्ट्रीय आंदोलन की रही है उसमें तमाम ऐसे पन्ने हैं जिन पन्नों की तरफ हमारा ध्यान गया ही नहीं. यहां पर मैं आपके समक्ष पटना का मैंने जिक्र आपके सामने रखा और बिहार, बिहार में लगभग 16,000 लोग अरेस्ट किए गए थे, जिसमें 8,000 कुछ लोगों को सजा हुई है, 134 लोग पुलिस की गोलियों का शिकार हुए हैं. आज जब हम भारत छोड़ो आंदोलन पढ़ते हैं तो इसके बारे में कोई नहीं बताता है.
क्योंकि भारत छोड़ो आंदोलन निस्संदेह गांधी जी ने शुरू किया था, लेकिन गांधी जी, नेहरू जी, कलाम साहब, ये सब लोग तो जेल में थे। इनकी अनुपस्थिति में का नेतृत्व किया किसने? अरुणा आसफ अली ने किया, जयप्रकाश नारायण ने किया, लोहिया ने किया, अच्युत पटवर्धन ने किया। लोहिया जी, सॉरी, जयप्रकाश नारायण नवंबर 19, अगर मेरी, हाँ, 19 नवंबर को बिहार में पटना की जेल से भाग गए। जब वो निकल भागे तो जाकर के उन्होंने नेपाल में शरण ली। नेपाल की तराइयों में अपने सभी साथियों के साथ वो आंदोलन चलाते रहे और आंदोलन उन्होंने भी उसको उग्र आंदोलन के रूप में, यानी जिस जयप्रकाश नारायण को आज हम जानते हैं, हम मानते हैं कि वो सत्याग्रही थे, समाजवादी थे, शांतिपूर्ण प्रक्रिया में विश्वास रखते थे, अहिंसात्मक नीति में विश्वास रखते थे, गैर राजनैतिक जीवन जिया, भूदान को सब कुछ दे दिया, लेकिन उन्होंने उन परिस्थितियों में नेपाल में 1943 में क्रांतिकारी गतिविधियां शुरू की। और मैं बीच में शास्त्री जी का वो दूसरा उद्धरण देना भूल गया था मित्रों, उन्होंने कहा, गांधी जी ने कहा था, डू और डाई, करो या मरो। शास्त्री जी के जिस नारे की चर्चा नहीं होती है, वो नारा था, मरो नहीं मारो। मित्रों आप सोच लीजिए, छोटा सा नारा और ब्रिटिश सरकार के गजट्स कहते कुछ छोटे से आदमी ने आग लगा दी। आग कैसे लगाई? मरो नहीं मारो से। ये इतिहास का पन्ना हमारे विद्यार्थियों को पढ़ाया जाना चाहिए, समाज के सामने लाया जाना चाहिए, जिससे ये सीख सके कि कितना बड़ा बलिदान इस देश की आजादी में हमारे इन महापुरुषों ने दिया है। संयुक्त प्रांत बलिया में चित्तू पांडे के नेतृत्व में एक सरकार का गठन हुआ और जब मैं इस प्रकरण को पढ़ रहा था तो बड़ा खूबसूरत सा उद्धरण एक और मुझे सामने आया और वो उदाहरण है कि वाराणसी कैंट स्टेशन से एक ट्रेन चली जिस ट्रेन का नाम ही था आजाद ट्रेन और उसमें विद्यार्थी ही विद्यार्थी भरे हुए थे और इन सभी विद्यार्थियों का एक ही उद्देश्य था जा करके चित्तू पांडे और उनके जो साथी जेल में हैं उनको रिहा कराना और आंदोलन करना। छोटे छोटे स्थान है, रसड़ा, बलिया, इन सब जगहों पर क्रांति की एक ज्वाला जल रही थी और जब इन सबको अरेस्ट किया गया था तो जनता में इतना आक्रोश था कि उन्होंने तत्कालीन कलेक्टर को ही कैद कर लिया और जब इनको छोड़ा गया तो छोड़ने में देरी हो रही थी, जनता ने अपने आक्रोश से जेल के दरवाजे ही तोड़ दिए और उन्होंने जिलाधीश के रूप में चित्तू पांडे को डिक्लेयर कर दिया और तमाम जो सैनिक थे उनको कैद कर लिया गया, उस क्षेत्र को आजाद कर दिया गया, वहां पर ट्राइकलर यानी तिरंगे को फहरा दिया गया। सब भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान ही हो रहा है और ये सिर्फ वही नहीं हो रहा है, सतारा में वाई बी चौहान और नाना पाटिल ने ये काम किया, बंगाल में तामलूक में और मेदिनीपुर में ये काम हुआ, कर्नाटक में धारवाड़ में ये काम हुआ, उड़ीसा में तलचर और बालासोर में स्थानीय स्तर पर स्वतंत्रता हासिल कर ली गई। वो अलग बात है, कुछ ही दिन रहा लेकिन अंग्रेज सरकार ने दमन की जो प्रक्रिया चलाई उस प्रक्रिया के नाते इस भारत छोड़ो आंदोलन में हजारों हजारों लोगों की जाने गई। फिर भी मेरा यह मानना है कि यह आंदोलन अपने आप में अविस्मरणीय है। इस आंदोलन ने अंग्रेजों को मजबूर किया अपनी नीति का आकलन करने के लिए, अपनी स्थिति का आकलन करने के लिए। और किसी भी आंदोलन का प्रवाह जब जनता में पहुंच जाता है,
किसी भी आंदोलन की स्वीकारोक्ति जब जनता में पहुंच जाती है तो वह आंदोलन बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही दमदार होता चला जाता है। और ऐसा इस क्विट इंडिया मूवमेंट के साथ हुआ। गांधी जी का कद इतना बड़ा था कि उनका एक एक शब्द मंत्र की तरह समाज में अपनाया जाता था। और इस नाते जब गांधी ने इस क्विट इंडिया मूवमेंट की शुरुआत की तो पूरे देश में एक जागरूकता फैली। निसंदेह गांधी के द्वारा सविनय अवज्ञा के रूप में चलाए गए इस आंदोलन का, क्योंकि गांधी जी ने कहा था कि हमारे लिए अंतिम प्रयास है और हमको अपनी आजादी को अगर हम नहीं ला पाए तो हमको इस रूप में एक तरह से मर जाना चाहिए, यानी अपने आप को इस देश के ऊपर न्योछावर कर देना चाहिए, ऐसा गांधी जी ने उस वक्त कहा था। लेकिन जैसे मैंने कहा, लाल बहादुर शास्त्री ने एक नारा दे दिया, मरो नहीं मारो। उस नारे ने भी, अंग्रेज सरकार की नीतियों ने भी कहीं कहीं हिंसा को जन्म दिया और उसमें तमाम लोग शहीद हुए। तमाम जगहों पर हमको अस्थाई तौर पर अपनी सरकार का भी अवसर प्राप्त हुआ, ट्राई कलर्स फैलाए गए, लोगों में जुनून था। एक घटना मैं आपको याद दिलाता हूं मित्रों, इस घटना की बहुत कम चर्चा होती है, अगर ये चर्चा होने लगे तो बहुत बड़ा लाभ हमारे देश को होने वाला है। ये घटना है तारापुर की। तारापुर 15 फरवरी 1932-33 सैकड़ों की संख्या में नौजवान, दो घटनाएं हैं जिस पर खुलेआम गोलियां चलाई गई। एक जलियांवाला बाग, जलियांवाला बाग में जो लोग एकत्र हुए थे उनको नहीं पता था कि उनको मारा जा सकता है, इस तरह से गोली मारी जा सकती है या उनके ऊपर हथियार चलाए जा सकते हैं या डंडे भी चलाए जा सकते हैं, उनको नहीं पता था। वो शांतिपूर्ण आंदोलन के लिए एकत्र हुए थे। लेकिन तारापुर में जो आंदोलन हुआ, उस आंदोलन में आपको जान करके आश्चर्य होगा कि लगभग 60 लोग मार दिए गए थे ब्रिटिश सरकार के द्वारा। और तमाम लोग उस आंदोलन में अपने प्राणों को हाथ पर लेकर के चल रहे थे। ब्रिटिश सरकार उनको बार बार कह रही थी कि आप अपना मूवमेंट रोकें, नहीं तो गोली चला दी जाएगी। और जब उन्होंने गोली चलाना शुरू किया तो किसी भी स्वतंत्रता सेनानी ने अपने कदम पीछे नहीं खींचे। लगभग 50,000 के करीब संख्या थी। उनका उद्देश्य ट्राई कलर फहराना था और उन्होंने फहराया। 134 लोग घायल हुए थे, 60 लोग मरे। तमाम लोगों की लाशों को ब्रिटिश सरकार ने नदी में फेंक दिया। मात्र 13 लोगों को आइडेंटिफाई किया। नेहरू जी जब तारापुर विजिट करते हैं तो 34 लोगों के बारे में जिक्र करते हैं। और मैं तो सिर्फ इतना कहूंगा कि ऐसे ऐसे अध्याय हैं जिनके बारे में बहुत कम चर्चा होती है। 1942-43 के दौरान ही बंगाल में दुर्भिक्ष आया, लगभग 300,000 लोग उस दुर्भिक्ष में मारे गए। ब्रिटिश सरकार ने कोई चिंता नहीं की। इस नाते ब्रिटिश सरकार के खिलाफ लगातार एक आक्रोश बनता जा रहा था। मित्रों, अरुणा आसफ अली का नाम बहुत आता है। अरुणा आसफ अली के साथ उस आंदोलन में तमाम महिला नेत्रियों ने भी बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। राजकुमारी अमृत कौर का नाम हम सबने सुना है। कनक लता बरुआ, ये नाम बड़ा महत्वपूर्ण है। आसाम की ये स्वतंत्रता सेनानी थी, 18 वर्ष उम्र थी। ये ट्राइकलर यानी तिरंगे को फहराने के लिए जा रही थी। अंग्रेजों ने रोका, नहीं रुकी, अंततः इसको गोली मार दी गई, इसकी हत्या कर दी गई, ये शहीद हो गई। और जब मैं कनकलता बरुआ की बात कर रहा हूं तो मेरा ध्यान तुरंत खुदीराम बोस पर गया। खुदीराम बोस
को जब फांसी दी गई तो वो भी 18 साल के थे। जब उनको जलाया गया तो ब्रिटिश सरकार के द्वारा आदेश था कि उनको जलाने बहुत कम लोग जाएं, जो जाएंगे अरेस्ट कर लिया जाएगा, 1 लाख से अधिक लोग थे। ये भारतीय स्वतंत्रता के इतिहास में दो ही लोगों के साथ हुआ है कि जिनकी चिता की राख को लोगों ने चुटकियों में उठा उठा करके बांध लिया पुड़िया में कि घर ले जाएंगे, इसको जंतर बनाएंगे, गले में पहनाएंगे, घर में रखेंगे, आने वाली पीढ़ियों को बताएंगे कि देखो ऐसा भी शहीद हमारे यहाँ था। ऐसा खुदीराम बोस और चंद्रशेखर आजाद के साथ हुआ, और ये कोई सामान्य आदमी नहीं कह रहा है, ये सचिंद्रनाथ सान्याल की पत्नी कह रही है कि मुझे प्रयागराज में जब उनको जलाया गया चंद्रशेखर आजाद को, तो उसको ध्यान देते हुए वो कहती हैं कि मुझे आज वो दिन याद आ रहा है जब लोगों ने चुटकी चुटकी राख उठा ली थी, बहुत विनम्रता से कहने पर थोड़ी सी राख छोड़ दी गई जिसको गंगा नदी में या अन्य नदियों में तर्पित किया जा सके। तो हमारा जो इतिहास है वह बहुत महत्वपूर्ण इतिहास है। हमको सिर्फ भारत छोड़ो के नाम पर 9 अगस्त याद नहीं रखना चाहिए, हमको काकोरी का वो स्मृति दिवस भी मनाना चाहिए, और सरदार भगत सिंह काकोरी स्मृति दिवस मनाते थे। 9 अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन से पहले पूरे देश में काकोरी स्मृति दिवस मनाया जाता था। इस नाते यह दिन बहुत महत्वपूर्ण है, राष्ट्रीय राजनीति के हिसाब से, हमारी आजादी के हिसाब से ये बहुत महत्वपूर्ण है। बातें बहुत सारी कही जा सकती हैं, लेकिन मैं अपने आप को रोक रहा हूं और चाहता हूं कि जो विद्यार्थी वर्ग आज इस वेबिनार के माध्यम से सुन रहा है, या जो हमारे कुछ साथी रिसर्च में जुड़े हुए हैं जो सुन रहे हैं, उनसे भी मेरा आग्रह होगा कि इसको जरूर इस रूप में पढ़ें, इस रूप में देखें कि भारत के सर्वांगीण क्षेत्रों से जहां जहां से इसमें योगदान आया है उसको भी हम सब याद कर सकें। और अंत में गांधी जी का एक बड़ा खूबसूरत सा वाक्य है, वो आपके समक्ष रखता हुआ अपनी बात को समाप्त करूंगा, और कुछ प्रश्न आए होंगे तो उन प्रश्नों को आप जवाब देने की कोशिश करूंगा। गांधी जी कहते हैं कि जो व्यक्ति अपनी मिट्टी को नहीं जानता वह कुछ भी नहीं जानता है। प्रत्येक व्यक्ति में अपनी मिट्टी का ज्ञान होना चाहिए, अपनी मिट्टी का बोध होना चाहिए, और जब वे कहते हैं कि अपनी मिट्टी का बोध होना चाहिए तो उनका सीधा से सीधा इशारा है इस भारत भूमि की तरफ, इसके कण कण में व्याप्त जो दैवत्व है उसकी तरफ, जो सामाजिकता का बोध इस समाज में सदियों से चला है उसकी तरफ, और इस मिट्टी के स्वरूप को अगर हम जान लेंगे तो हम सभी आत्मनिर्भर भी बनेंगे, हम सभी अपने अभीष्ट को भी प्राप्त कर सकेंगे, ऐसी मुझे उम्मीद लगती है। सभी महापुरुषों को एक बार आपके माध्यम से नमन करता हुआ मैं अपनी बात को समाप्त करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर। और मैं आपको इससे पहले कि मैं कुछ सवाल लूं, मेरी आवाज आ रही है? एम आई ऑडिबल? जी सर। सर इससे पहले कि मैं कुछ सवाल लूं, लोगों के सवाल हैं चैट बॉक्स में आ रहे हैं, मैं आपको ये बताना चाहूंगी कि इस वक्त हम कहाँ कहाँ से जुड़े हुए हैं। हमारे साथ जो लोग हैं वो कानपुर, बर्दवान, कोलकाता, हरियाणा, अमरावती, दिल्ली यूनिवर्सिटी से तो हैं ही, लेकिन इन जगहों से भी हमारे साथ काफ़ी लोग जुड़े हुए हैं। सर आपने जो बातें कही क्विट इंडिया मूवमेंट के बारे में, मुझे लगता है कि आई मीन एज अ हिस्टोरियन मुझे एक, और गांधी जी को लेकर जो आपने एक पर्सपेक्टिव बताया,
तो मैं एक बात यहाँ कहना चाहूँगी कि अमेरिका के इतने बड़े एक्टिविस्ट और इतने बड़े महान नाम किंग मार्टिन लूथर भी कहते हैं गांधी जी को अपने जहन में रखते हुए कि जब मैं भारत आता हूँ तो मैं एज अ टूरिस्ट नहीं आता हूँ, गांधी की वजह से मैं जब भारत आता हूँ तो एक तीर्थ स्थान आता हूँ, एक तीर्थ यात्री के रूप में आता हूँ। तो ये गांधी का रेलेवेंस है। थैंक यू सर। सर मैं आप कुछ सवाल हैं, मैं एक सवाल, ये सवाल है दिवेश कुमार जी का सवाल है। ये पूछते हैं सर, ये पूछते हैं कि what was the weakness of Sangh, Mahasabha and CPI that it lagged to have active participation from their leaders in the Quick India movement? And इसी के साथ एक और सवाल वो जोड़ रहे हैं, कह रहे हैं my question, second question is what is the role of autobiographies in history writing of Indian freedom struggle? पहला सवाल जो है ज्यादा आसान है इस नाते सर, दूसरा सवाल आसान है इस नाते उसके बारे में कि बायोग्राफीज का अपना एक रोल है। मुझे कुछ साल पहले एक बार डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद पर कहीं पर मेमोरियल लेक्चर करना था, तो मैंने तैयारी में जब उनको पढ़ना शुरू किया तो मुझे लगा कि जो अब तक राजेंद्र प्रसाद जी के बारे में मुझे बताया गया था वो आधा से ज्यादा गलत था, और जो अब वो बता रहे हैं अपनी बायोग्राफी के माध्यम से वो ज्यादा ठीक है। तो बायोग्राफी जो स्वयं द्वारा लिखित हो उसकी अस्तित्व बढ़ जाती है। कुछ बायोग्राफी स्वयं नहीं लिखी गई, उनके सहयोगियों के द्वारा लिखी गई लेकिन उन्होंने देखा और अपनी सहमति जाहिर की तो उसका भी योगदान बढ़ जाता है। जैसे श्रीमन नारायण का जो भारत का संविधान गांधी जी का संविधान कहा जाता है उसके इंट्रोडक्शन में ही गांधी जी लिख देते हैं कि मैंने एक एक शब्द पढ़ा है और पूरी रचना से मेरी सहमति है। वो अलग बात है जब हमने अपना संविधान बनाया तो गांधी जी के उस संविधान को या श्रीमन नारायण ने गांधी का संविधान के टाइटल से जो पुस्तक लिखी थी उसकी कोई चर्चा नहीं की, उसको उसमें शामिल भी नहीं किया। वैसे भारत के संविधान में सर्वाधिक उपेक्षित व्यक्ति गांधी ही है, भारत की राजनीति का सर्वाधिक स्वीकृत व्यक्ति भी गांधी ही है। तो इस नाते बायोग्राफीज का बहुत बड़ा रोल होता है बहुत सारी क्लैरिटी लाने में। राजेंद्र प्रसाद को जब मैंने पढ़ा तो राजेंद्र प्रसाद लिखते हैं कि मेरी गांधी से मुलाकात चंपारण में हुई, और जब मैंने रजनी पामदत्त को पढ़ा था, अयोध्या सिंह को पढ़ा था अपने विद्यार्थी जीवन में पहली बार, तो लिखा गया कि लखनऊ के जो लखनऊ कॉन्फ्रेंस थी या अधिवेशन था उसमें गांधी जी के साथ राजेंद्र प्रसाद की मुलाकात हुई थी। गांधी जी ने वही तय कर दिया था कि चंपारण की स्टडी करके आप मुझे बताइए तब मैं चंपारण आऊंगा। ये सब झूठ है। गांधी जी स्वयं चंपारण नहीं जाना चाहते थे, ये राजकुमार शुक्ला का नैतिक बल था कि वह तीसरी बार में गांधी जी से हाँ करा सका। पहली बार गांधी जी पटना गए तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के घर गए, ये भी दुर्भाग्य इस देश का डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इस देश के राष्ट्रपति रहे और सदाकत आश्रम में सीलन भरे कमरे में खांसते खांसते मर गए, जबकि वो अपनी बायोग्राफी में लिखते हैं कि उन दिनों मेरी समृद्धि बहुत थी, मैं एक केस का 1,000 से 10,000 रुपया तक मेहनताना लेता था। आप सोच सकते हैं 1917 में कोई आदमी 1,000 रुपया कोर्ट की फीस लेता हो केस की, और वो आदमी खांसते खांसते मर जाए, उसको दो कमरों की झोपड़ी भी नसीब नहीं हुई। ये भारत की राजनीति का तत्कालीन नेतृत्व का तरफ मेरा इशारा है, उधर नहीं जाना चाहता हूँ। वो लिखते हैं कि मेरे नौकर ने गांधी को अपमानित करके भगा दिया, गांधी जी मेरे घर पर बगैर बताए मिलने चले आए, मैं नहीं था, मेरे नौकर ने गांधी की सुनी नहीं क्योंकि गांधी जी कोई अप टू डेट नजर नहीं आ रहे थे, गुजराती वस्त्रों में आए थे तो उसको लगा ये कोई उनका ग्राहक होगा जो केस उसके सिलसिले में आया है, ज्यादा सवाल कर रहा है, तो नाराज होकर के उस नौकर ने भगा दिया। और जब उसने बताया शाम को कि ऐसे ऐसे एक सज्जन आए थे तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद तुरंत निकल गए मोतिहारी के लिए जाकर के मैं माफी मांग लूं,
और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद लिखते हैं कि गांधी जी जिस उद्देश्य से आए थे मेरे पास, फिर मैं मना नहीं कर सका। तो इस नाते जो समकालीन रचनाएं हैं उसका बड़ा योगदान होता है। इसी नाते मैं प्राचार्य आशुतोष ज्ञानतोष जी से मैं कह रहा था कि कुछ लिटरेचर अपने यहाँ क्रांतिकारियों का अवश्य मंगा लीजिए, खास करके सचिंद्रनाथ सान्याल का, रामप्रसाद बिस्मिल का, मन्मथनाथ गुप्त का, डॉक्टर भगवान सिंह का, जो उन्होंने तत्कालीन समय में खुद क्रांतिकारी होते हुए लिखा है। इस नाते मैं कह रहा था। रही दूसरी बात, एक बड़ा फैशन है, मैंने अपने लेक्चर में अगर आपने ध्यान दिया होगा तो तीन संगठनों का नाम लिया था, मुस्लिम लीग का नाम लिया था, कम्युनिस्ट पार्टीज का संदर्भ दिया था और हिंदू महासभा का भी दिया था, लेकिन मैंने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का नाम नहीं लिया था। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ सांस्कृतिक संगठन है, सामाजिक संगठन है, राजनैतिक दल नहीं है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने कभी ये नहीं कहा कि हम राष्ट्रीय आंदोलन में कांग्रेस की तरह या अन्य राजनैतिक दलों की तरह भाग ले रहे थे, कभी नहीं कहा। लेकिन उसने अपने कार्यकर्ताओं को कभी मना भी नहीं किया। आपको जान करके, क्योंकि जो डिस्कोर्स मैं आपके समक्ष रख रहा हूं सामान्यतया इसको कोई रखता नहीं है, रखना भी नहीं चाहता है, क्योंकि जिस फुटबॉल को आप खेल सके विमर्श के लिए उससे बेहतर कुछ नहीं होता। पूर्ण स्वराज का जो कॉन्सेप्ट है उसका जब डिक्लेरेशन हुआ तो उसके अपनी शाखाओं में तमाम जगह सेलिब्रेशन हुए हैं। और मैं आपको कुछ नाम बताता हूं, ये सब आर्काइव्स में इजिली मिल जाएंगे, क्योंकि ये सब कांग्रेस के नेताओं के नेतृत्व में जेल भी जा रहे थे, आंदोलन भी कर रहे थे। चिमूर एक जगह है, चंद्रपुर जिसको आजकल कहा जाता है, चिमूर का आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन इतना आक्रामक था, उसकी बर्लिन रेडियो पर चर्चा, यानी जर्मनी में उसकी चर्चा हुई और पूरे देश को एक तरह से उद्वेलित करने का काम वो कार्य कर रहा था। उसको उस आंदोलन का जो नेतृत्व करने वाले थे कांग्रेस के नेता थे उद्धव राव कोरेकर, और उनके साथ जो संघ के यानी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के जो लोग लगे हुए थे वे थे दादा भाई नाइक, बाबूराव बोडाडे और अन्ना जी सिरास। इन लोगों ने आंदोलन किया और इस आंदोलन में पहला जो व्यक्ति था जो गोली से मरा अंग्रेजों की, उसका नाम था बालाजी राय पुरकर, जिसको गोली मारते थे, रिकॉर्ड भी रखते थे, आर्काइव्स में ढूंढा जा सकता है। बालाजी राय पुरकर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यकर्ता थे। राजस्थान में नेतृत्व जयदेव पाठक कर रहे थे, जो आगे चल करके वहां के संघ चालक भी बने। छत्तीसगढ़ में रमाकांत केशव उसका आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे, जो आगे चल करके पूरे देश में वनवासी कल्याण आश्रम का जो स्वरूप है उसके अध्यक्ष बने। दिल्ली में बसंत राव ओक जो कि आरएसएस के प्रांत प्रचारक थे, वो नेतृत्व कर रहे थे। अरुणा आसफ अली को जब पुलिस तंग कर रही थी तो वह दिल्ली के मेयर रहे, बाद में दिल्ली के मेयर बने, उनका नाम था लाला हंसराज के घर में बीसियों दिन अरुणा आसफ अली रह करके आंदोलन को चला रही थी। तो मेरा सिर्फ इतना आग्रह है, मैं पहले ही अपनी बात शुरू करते ही मैंने कहा था कि हमारी दृष्टि में जिससे मेरी सहमति नहीं है उसको ऐसा काला पेंट करो कि हमारा ना युवक, हमारा समाज उसके बारे में जानकारी ही हासिल ना कर सके। तो इस नाते जो अकादमिक जगत के लोग हैं उनकी जिम्मेदारी बढ़ जाती है। रही बात मुस्लिम लीग की, मुस्लिम लीग जब 1939 में कांग्रेस सरकार विड्रॉल करती है तो उसको मुक्ति दिवस के रूप में मनाती है। 1940 की रचनाएं हैं, 1940 की तमाम घटनाएं हैं, लोहिया के माध्यम से घटनाएं, आप उसको पढ़ेंगे तो लगेगा कितनी सांप्रदायिकता फैलाई जा चुकी थी। और जब ये लोग जेल चले गए तो मुस्लिम लीग के लिए तो रास्ता पूरी तरह से साफ हो गया था कि किसी तरीके से अपने आप को स्थापित कर लीजिए।
हिंदू महासभा चाहे मुस्लिम लीग चाहे कम्युनिस्ट, ये सब कांग्रेस के पिछलग्गू दल नहीं थे। अगर हम उस पैरामीटर पे जाएंगे, जेल कौन गया, किसने अंग्रेजों का साथ दिया, तो बाबा साहब को तो तमाम लोग उस कटघरे में पेंट करते हैं। तो इस नाते मेरा ये मानना है तत्कालीन परिस्थितियों में कुछ दल सिर्फ और सिर्फ राजनीति कर रहे थे और कुछ दलों के बारे में समाज को बताया ही नहीं गया, उसको पढ़ाया ही नहीं गया। धन्यवाद जी, मुझे थैंक यू सर जी। हाँ सर, ये एक सवाल है, सूबिया नूर का सवाल है कि सर हम गांधी जी के सपनों को पूरा करने के लिए यूथ युवा के रूप में हमारा क्या रोल हो सकता है, एक ये सवाल है। और सर इसी से मिलता जुलता एक सवाल और है कि गांधी कैसे रेलेवेंस हैं आज के युवा के लिए। देखिए, पहली बात तो ये मैंने कहा कि सारे ही महापुरुष रिलेवेंट हैं, हर व्यक्ति अपने जीवन से कुछ न कुछ पीढ़ी को सिखाता है, नई पीढ़ी को सिखाता है। समाज में आक्रामकता सदैव रहती है, यूथ में आक्रामकता सदैव रहती है, लेकिन वो आक्रामकता चैनलाइज हो सके, एक राइट पर्सपेक्टिव में आगे बढ़ सके, इस नाते हमको इन महापुरुषों में जो क्रांतिकारी थे उनका भी जीवन दर्शन पढ़ना चाहिए। जहां तक गांधी का सवाल है, गांधी तो बहुत सारी जगहों पर रेलेवेंट नजर आते हैं, चाहे वो वैश्विक राजनीति हो, चाहे वो आंतरिक राजनीति हो, यानी हम हिंसात्मक ना हो, हम लोकतांत्रिक व्यवस्था में हैं, आग्रह के साथ। देखिए, आग्रह और दुराग्रह दो चीजें होती हैं, विरोध और विरोध के लिए विरोध करना दो चीजें होती हैं। तो आप रचनात्मक विरोध करिए, गांधी के द्वारा दिखाए गए अहिंसात्मक रास्ते पर चलिए। और गांधी का रास्ता कोई आसान रास्ता नहीं, हमको बड़ा आसान नजर आता है, सत्य बड़ा आसान नजर आता है, लेकिन वो सत्य मेरे लिए नहीं, पड़ोसी के लिए होना चाहिए। ये जो वृत्ति है समाज से, वो दूर होनी चाहिए। जो हम इस समाज से चाहते हैं वह अपने ऊपर भी अप्लाई करें। गांधी कहते हैं ना, रिफॉर्म बिगिंस विद इन, इट्स योर सेल्फ, यानी आपका जो सेल्फ है उसमें आप संशोधन करना शुरू करें, सुधार करना शुरू करें, तो गांधी आपके जीवन का हिस्सा बनते चले जाएंगे। और जब गांधी आपके जीवन का हिस्सा बनते हैं तो गांधी व्यक्ति के रूप में हिस्सा नहीं बनते, वो भारतीय संस्कृति और सभ्यता आपका हिस्सा बनती है। क्योंकि गांधी ने जो कुछ भी कहा है इसी मिट्टी से, इसी नाते गांधी इसकी मिट्टी को महत्व देते हैं, इसी मिट्टी से निकले हुए चिंतन को हमारे समक्ष नए दृष्टिकोण से, नए दृष्टांतों के माध्यम से परोसा है। थैंक यू सर। सर ये एक सवाल है, कृष्ण पाटीदार, ये हमारे स्टूडेंट हैं, इनका ये सवाल है कि सर यू प्रेजेंटेड अ नंबर ऑफ अनटोल्ड फैक्ट्स एंड इवेंट्स, व्हाट अकॉर्डिंग टू यू वर द रीजंस फॉर हिस्टोरियंस टू नॉट इंक्लूड अ होल क्लियर पिक्चर। देखिए, ये चर्चिल की एक ना कहावत है, जो जीतता है वही इतिहास लिखता है। और हमारे यहाँ आपको तमाम ऐसे उद्धरण मिलेंगे जब ग्रंथालय जला दिए गए, सत्ताएं नष्ट कर दी गई, किताबों के पास हथियार नहीं होता है, लेकिन किताबें या लिटरेचर अपने आप में एक हथियार होता है। तो ये जो नैरेटिव था आजादी का, सत्ता का, उस नैरेटिव में जो अन्य लोग थे उनको जगह न मिल सके, इसके लिए उन नेताओं ने कम प्रयास किए। उनके पीछे जो फौज खड़ी थी, जो बिरदावली गा रही थी, उस फौज ने इस तरह का प्रयास किया कि एक सत्य जो समाज को प्रेरित कर दे उसको दूर रखा जाए, या जो तत्कालीन समय में सत्ता में बैठे हुए लोग थे उनकी साइकोफेंसी में इस तरह का ग्रंथ रचा जाए कि बहुत सारी चीजें जो महत्वपूर्ण हो सकती थी वो छूट गई। धन्यवाद सर। सर विनीता मैम, हाउ मच टाइम डू वी हैव, कैन आई टेक अनदर क्वेश्चन? मैम जस्ट टेक फ्यू क्वेश्चंस ओनली, वन या टू। ओके ठीक है सर। ये क्वेश्चन है, सुमन साहू जी का क्वेश्चन है, ये पूछते हैं भारत छोड़ो आंदोलन में शीर्ष नेताओं का प्रत्यक्ष नेतृत्व का ना होना यकीनन इसे विशेष बनाता है, पर क्या यही वो एकमात्र महत्वपूर्ण कारण था कि ये आंदोलन इतना अधिक सफल हुआ? और क्योंकि नेताओं के आपसी मतभेदों और उनकी शक्तिशाली छवि का प्रभाव नहीं पड़ा,
इसलिए ये एक विकेंद्रीकृत जन आंदोलन में तब्दील हो पाया। नहीं, आपका आकलन बिल्कुल ठीक है। मैंने बीच में आपसे साझा किया कि गांधी जी का नेतृत्व, गांधी जी का व्यक्तित्व, गांधी जी का अपना कद इतना बड़ा था कि वो छोटी सी भी बात कहते थे वो सूत्र वाक्य बन जाता था। और 1 अगस्त 1942 को प्रयागराज में जो सम्मेलन हुआ, उस सम्मेलन का मूल उद्देश्य ही रणनीति बनाना था, उसका मूल उद्देश्य ही जागरूकता फैलाना था कि कैसे कैसे इस आंदोलन को बढ़ाया जाएगा, चलाया जाएगा। जैसे मैंने कहा कि ये रणनीतिक भूल थी, या उनको लगा कि शायद अंग्रेज सरकार सबको अरेस्ट नहीं करेगी, तो इस नाते शायद सब लोग वहां अगस्त मैदान में इकट्ठा हुए और उनको अंततः ब्रिटिश सरकार ने रात में अरेस्ट कर लिया। लेकिन आंदोलन की अलख जगाने के लिए तमाम क्षेत्रों में लोग, दूसरी पीढ़ी के लोग पैदा हुए और उन्होंने उस आंदोलन को आगे बढ़ाया। और 60,000 लोग जेल जाए, 18,000 लोग नजरबंद कर दिए जाए, हजारों लोग मर जाए, और उसमें कुछ लोग तो सीधे सीधे ट्राई कलर को पटना सचिवालय पर लगाते हुए भून दिए जाए, ये कोई सामान्य घटनाएं नहीं थी। इन घटनाओं ने ब्रिटिश सरकार को एक तरह से हिला दिया था और वैश्विक राजनीति में ब्रिटेन 1942-43 के दौर में बुरी तरह से जर्मनी के हाथों हार रहा था, तो उनके सामने भी बहुत बड़ा प्रश्न था। धन्यवाद सर। सर दिस इज द लास्ट क्वेश्चन। आपको बता दें हम लोग अभी फेसबुक लाइव भी हैं, तो ये सवाल फेसबुक लाइव से है। ये राहुल चड्डा जी ने पूछा है, ये पूछते हैं सर प्लीज टेल समथिंग अबाउट गांधीयन कल्चरल फिलॉसफी इन इंडियन पर्सपेक्टिव। देखिए मैं, क्योंकि बहुत बड़ा विषय हो जाएगा, राइट नाउ नॉट इन पोजीशन टू डेल अपॉन इट, ओनली वन थिंग आई विल सजेस्ट, लोकेट हिंद स्वराज इन in the light of discuss or try to read Hind Swaraj in light of freedom movement and 2 chapters of Gandhi in Hind Swaraj which deals primarily with culture and civilization, you will find the kind of input, kind of assertion Gandhi is placing before us for national movement. तो एक बहुत बड़ा उद्बोध है। गांधी जी जो कहते हैं उसमें असहमतियां हो सकती हैं गांधी के तमाम पहलुओं से, लेकिन इस तत्व से असहमति नहीं हो सकती कि गांधी जी ने भारतीय समाज को आगे रख करके तमाम बातें की हैं, और इसी नाते गांधी आज भी भारतीय समाज में अन्यों के तुलना में ज्यादा महत्वपूर्ण नजर आते हैं, ज्यादा प्रासंगिक नजर आते हैं। Thank you, sir. Now, before I call upon my colleague and NSS convener, डॉक्टर अंजनी सिंह सर, मैं एक अपनी तरफ से एक छोटी सी शुक्रिया अदा करना चाहूँगी आपको, क्योंकि मैं महिलाओं के इशू से रिलेटेड काम करती हूँ, तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि आपने ऐसी महिलाओं का नाम लिया जिनका एक इमेंस कंट्रीब्यूशन है हमारे फ्रीडम स्ट्रगल में। और कहीं ना कहीं मैं मुझे उस अजीजन मस्तानी की भी याद आती है जो तलवार लेकर अंग्रेजों से लड़ने निकलती है। वो एक कानपुर की नाचने वाली और गाने वाली औरत है, लेकिन फिर भी वो ये लोहा रखती है कि वो अंग्रेजों से लड़े। तो सर आई रियली वॉन्ट टू थैंक यू फॉर ब्रिंगिंग आउट दिस पर्सपेक्टिव ऑफ वुमेन्स रोल ऑल्सो इन इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल। एंड नाउ आई इन्वाइट डॉक्टर अंजनी सिंह टू प्लीज Dr. Anjani Singh to please yes, present yeah please present the official vote of thanks. And Dr. Anjani Singh, thank you ma'am, thank you for calling me. Respected our most distinguished chief guest of the day, Professor Sri Prakash Singh, Department of Political Science, University of Delhi. Respected principal sir, convener webinar committee Dr. Vinita Tuli, coordinator of this program Dr. Sayyed Mubin Jehra, my colleague and dear volunteers. First of all, I would like to thank our distinguished speaker, Professor Sri Prakash Singh, for making excellent presentation and making this seminar interesting and meaningful. I would like to express our profound gratitude to our principal, sir, for his presence in this seminar. I would also like to thank our webinar committee convener, Dr. Vinita Tuli, coordinator of this program, Dr. Sayyed Mubin Jehra, for her moral support and guidance. I would like to thank all the NSS volunteers who have been working hard for this seminar
successful. Thank you so much. Finally, the wonderful participant who have turned up in such great number, not only from my college, but also from the rest of the college of the India. Thank you so much for your cooperation. Once again, I thank all of you. Thank you. Thank you so much. धन्यवाद ज्ञान तोष जी, आपके माध्यम से तमाम मित्रों से बात करने का अवसर मिला। बहुत अच्छा वक्तव्य दिया, मैंने पूरा बड़े ध्यान से सुना, और मैंने शुरू में ही कहा था कि आपके वक्तव्य से कुछ नई चीजें सीखने को मिलेंगी, नई जानकारियां मिलेंगी, तो निश्चित रूप से मैं भी बहुत लाभान्वित हुआ। आपका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत शुक्रिया। धन्यवाद, फिर आपको बुलाते रहेंगे और आप नमस्ते।